फेंकने इसके अंदर। कलर चेंज, कलर अपने अपने उसमें एक एक में। हाँ वही कलर। अच्छा करना ये है, ये 5 गिलास हैं, 5 आपके हैं 5 इसके हैं, ठीक है। इसमें मुख्तलिफ कलर है, आपने कलर पहले अलग करने हैं, फिर हर कलर का हर गिलास में मुख्तलिफ कलर का। जिसने पहले कलर सेम चेंज कर दिया ना, 5 ही गिलास है 5 कलर, ठीक है। एक हर गिलास में एक कलर होगा। हर गिलास में एक कलर होगा। पहले कलर अलग करने हैं या मर्जी है आपकी, जो पहले उसमें डालना चाहिए डाल लें। उठाता जाएगा एक एक कलर जो है ना वो इन्हों की मर्जी है ना जी। ये मुंह से डालने किससे डालने? मुंह से। हाथ से ये जेड़ा मर्जी जिਵੇਂ मर्जी कर लो, भावे इकट्ठे पाओ तो भावे एक एक करके पाओ। आपने आगे नहीं आना, किसी ने पीछे एक एक करके डालना है। नहीं यार, ये ऐसे क्या कर, नहीं इकट्ठे। आपने कुछ नहीं करना। दोनों जितने मर्जी पीछे हो हमने बाद में काउंटिंग करनी है। सेम कलर हो। हाँ जी यार, फिर आगे हो आप लोग, बैक टू बैक चेंज कर दो। 3 2 1 गो। शाबाश शाबाश मुझे शाबाश। सारे एक एक कलर पहले कर ला। शाबाश गुड, ठीक है शाबाश नूर शाबाश। गुड बा ठीक है। एंड ते तली मार के मैं सट ले। गुड बा ठीक है। चल हुन हाथ थल्ले कर, तू हाथ मार ला। मुजाहिद पे वेरी गुड, मुजाहिद पे गुड बा ठीक है। गुड वेन गुड। 2 4 6 8 2 4 6 ये कितने? ओके जी गुड। मुजाहिद 34 सेकंड 34 सेकंड 42 34 इशारे 42 34 जी 3 थोड़ा सा मार 3 2 एक भी हाथ पे करो। 3 2 1 गो। शाबाश भाई। डाल ले इनको पहले। शाबाश भाई। आपने देख पीला होते पास डाल ले। कोई नहीं। अब ध्यान दे शाबाश। शाबाश बाबू शेक के रख। शाबाश भाई। चल बाबू 60 कोई दे। जल्दी कर सारे भाई ठीक है। प्लस्तर मारे चल बस एक आवाज गलती कर गया। अच्छा सुन ले सजी थोड़ा है इधर यार, ये सुन लो। अच्छा साइड से निकला तो यहाँ पे आएगा, ठीक हो। सजी फ्रंट से निकालना। सजी साइड। समझ आ गई थी? आप आए हो टाइम कितना? 5 मिनट। नहीं टाइम नोट कर लो कितना डाउन है। मार सारे ने पूरा अंदर लग गया। टाइम लगा दी। सर जी ऐसे घसीट के जाएगा, प्रेशर से चला जाए। और ऐसा समझो कि वो उठे ही ना। वेरी गुड वेरी गुड। वेरी गुड। हो थोड़ी हवा भर ले। टाइम नोट मतलब जल्दी 3 मिनट की क्रीम सब करो। टाइम ही बड़ा ला देते ही। फुल फुला के सीधा सेट कर फुला ला। और फुला ला ना, और फुला ला सारे एक नाली छोड़ के। ये और तक भूख जाता रहे। वाह वाह। सफल कर दो। बस हो गई। ताड़िया भाई ताड़िया।
साइड पे देखो। ये साइड पे एक आया, साइड पे इशफाक भाई साइड पे आया, साइड पे आया सर जी, साइड तो आया है। वीडियो देख लो, साइड पे आया। शाबाश आबिद शाह, शाबाश शाबाश। साइड साइड फाउल। मर्जी बारो जित गए सी हुन देखी 20 मिनट लग गए जित गए सी ए भी हट के जी, हट के रखो, हट के रखो, हट के। विनर है इनू का तो ए इधर आया है। तो पीछे हो जाओ, उधर हो जाओ।